जेईई और नीट में कई बार ऐसे बल्क मॉडुलस के सवाल आ जाते हैं जिसको बच्चे पहचान ही नहीं पाते और बहुत ब्लंडर कर देते हैं। तो आप इस मिस्टेक को नहीं करोगे अगर इस कॉन्सेप्ट को प्रॉपर सीख लिया तो सवाल में बोल रहा है अ प्रेशर इंक्रीज ऑफ 200 किलो पास्कल लीड्स टू अ 0.01% डिक्रीज इन द वॉल्यूम ऑफ वाटर अज्यूमिंग द डेंसिटी ऑफ वाटर इज 1000 kg per meter cube, कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन वाटर। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट इसमें यह है वेलोसिटी ऑफ साउंड इन एनी फ्लूइड जो है वो अपन अंडर रूट बीटा बाई रो से बताते हैं। दैट इज बीटा अपन को इलास्टिसिटी ऑफ द मीडियम बताता है और रो इनर्शिया ऑफ द मीडियम को बताता है। अब बल्क मॉडुलस जो होता है अपने को ध्यान हो, बल्क मॉडुलस इज बेसिकली वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस अपॉन वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन। तो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस इज डेल्टा पी एंड वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन इज डेल्टा वी बाय वी विद अ माइनस साइन, क्योंकि जब प्रेशर बढ़ाया जाता है तो वॉल्यूम डिक्रीज कर जाता है। तो अब अगर यहाँ पे अपन क्वेश्चन में ध्यान से देखें, अपन को एक्सेस प्रेशर डेल्टा पी की वैल्यू दी है, डिक्रीज इन द वॉल्यूम दैट इज 0.01%, तो अपन को डेल्टा वी बाय वी भी दे रखा है। तो अगर यहाँ वैल्यूज पुट करोगे तो पी को आप लिख दोगे 200 kPa मतलब 10 की पावर 3 पास्कल अपॉन डेल्टा वी बाय वी इज माइनस ऑफ 0.01 अपॉन 100 करके परसेंटेज में अपन लिख सकते हैं। तो यहां से अगर आप बीटा कैलकुलेट करोगे तो हो जाएगा 2 इंटू 10 की पावर 5 लिख सकते हो, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे 10 की पावर -2 और ये दो जीरो मिलकर 10 की पावर -4 बनाएंगे, जो ऊपर चले जाएंगे तो 10 की पावर 4 हो जाएंगे। तो बल्क मॉडुलस अपना 2 इंटू 10 की पावर 9 आ जाता है। डेंसिटी क्वेश्चन में अपन को 1000 ऑलरेडी दे रखी है, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड सीधा सीधा आप निकाल सकते हो अंडर रूट 2 इंटू 10 की पावर 9 अपॉन 10 की पावर 3। तो यहां आप देख सकते हो 10 की पावर 3 से 9 कट के 6 बचेगा, तो 10 की पावर 6 रूट के बाहर 10 की पावर 3 बन के आ जाएगा और रूट 2 विल बी 1.414। तो ध्यान से देखोगे तो क्वेश्चन का आंसर 1414 हो जाएगा, दैट इज ऑप्शन 2। तो इस तरीके के कॉन्सेप्ट्स को बढ़िया तरीके से सीखने के लिए फॉलो करना है एक्सप्लोर इंटरेस्टिंग को।